क्या आप सर्दी और खांसी से परेशान हैं? तो ये आसान उपाय अपनाएं। गर्म पानी पिएं। गर्म पानी या अदरक तुलसी की चाय पीने से गले को आराम मिलेगा। विटामिन सी लें। आप ये तो जानते ही होंगे कि संतरे या नींबू से विटामिन सी मिलता है, तो इसलिए संतरा, नींबू या अमला खाकर इम्यूनिटी बढ़ाएं। और सबसे लास्ट में, वायरस से बचने के लिए हाथों को धोना न भूलें। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। ऐसे ही स्वास्थ्य की अन्य जानकारी के लिए हमारे हेल्थ संवाद को अभी सब्सक्राइब करें।